कोई हरकत होती तो आप यार साफ कर लो ना कपड़े से। यार देखो नाक लगा दी फ्रेंड। अबे यार लग गई। अब मैं छींका था, मैंने आपसे हाथ मिला लिया गलती से, टिश्यू था नहीं मेरे पास। अब ये साफ कौन करेगा? अपने कपड़े से ही कर लो यार ये कोई हरकत होती है यार फ्रेंड, क्या बोलूँ मैं यार। गाली नहीं बको यार। यार भाई मुझे एड्रेस बता दिएगा बाड़ा मार्केट का। बाड़ा मार्केट यार, यहाँ से आप जाओगे जी। यहाँ से आप जाओगे पावर हाउस आएगा, पावर हाउस के बाद हाँ। पेट्रोल पंप है, पेट्रोल पंप के बाद जो ब्रिज है, मतलब यूँ सीधा सीधा ही जाना है। यूँ सीधे चले फिर पेट्रोल पंप आएगा, पेट्रोल पंप के बाद जो आपका ब्रिज आएगा वो बस वही बात। चले, बहुत शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया। सीधा सीधा जो हाँ सीधा सीधा ये मेन रोड पे जाओ, यहाँ से सीधा सीधा जाऊँ, उसके बाद फिर यू टर्न मारो, थाना आएगा। यू टर्न मारूँ? हाँ ऐसा थाना आएगा, सही है। फिर बस अजमल नगरी। चलें, बहुत शुक्रिया यार आपका, बहुत बहुत शुक्रिया भाई। मुझे अजमेर नगरी का एड्रेस बता देंगे जी? सामने है, मैं भी वहीं जा रहा हूँ। हैं? चलें, सही है, बहुत शुक्रिया आपका। इस रोड से सीधा जाओ, इस रोड से सीधा जाऊँ? सीधा जाओ, मेन रोड आएगा। सही। मेन रोड से ऐसे उल्टा ही मुड़ना, ऐसे उल्टा? जैसा मुड़ेगा सामने में सीधे हाथ में पीला रंग का बिल्डिंग होगा ऐसा, अच्छा, वो अजमेर नगरी थाना है। बहुत शुक्रिया अंकल, बहुत बहुत शुक्रिया जी। भाई ये क्या कर दिया आपने? अरे यार सॉरी यार, मैंने छींका था ना, वो नोज़ी निकल रही होगी। यार भाई ये आप क्या कर? अबे यार वो मैंने छींका था ना, तो माजरत यार। यार तो ये कोई हरकत है? सॉरी यार भाई, गलती हो आप क्या बोलूँ मैं आपको? गई। अबे भाई गलती हो गई ना यार, मैंने छींका था ना, तो वो नाक ये क्या निकल गई। नाक ये कोई हरकत होती तो आप यार साफ कर लो ना कपड़े से। यार देखो नाक लगा दी फ्रेंड। अबे यार लग गई। अब मैं छींका था, मैंने आपसे हाथ मिला लिया गलती से, टिश्यू था नहीं मेरे पास। अब ये साफ कौन करेगा? अपने कपड़े से ही कर लो यार ये कोई हरकत होती है यार फ्रेंड, क्या बोलूँ मैं यार। गाली नहीं बको यार। जी जी सर, मजाक कर रहा था, वो लगा हुआ कैमरा, प्रैंक कर रहा था, हाथ हिला दिएगा। अबे प्रैंक हो गई। चल